हाँ यार, यहाँ पर आकर पेन आने लगा है ना। नीचे से आगे से करिए, यहाँ पर पेन आने लगा। हाँ यहाँ पे चावल ठीक है, होती है, मतलब कभी कभी इस साइड में ये। हाँ इस साइड में, अच्छा अच्छा, मतलब ऐसे लगता है कि यहीं से कनेक्टेड हो जैसे। हाँ नहीं वो तो होती है, पूरा ये सर्वाइकल हाँ। के यहीं से होकर जाती है, स्टिफनेस रहती होगी शुरू हाँ के टाइम पे रहती होगी हाँ, है ना। मतलब कभी तो रहते कभी नहीं रहते। आगे से घुमाइए, जैसे अभी घुमाती हूँ ना तो इसमें आवाज होती है। हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। लेकिन आपका वो जो पेन आ रहा था आता यहाँ पे था, यहाँ तक था, अभी पूरा आपका राउंड ले रहा है हाँ है ना। कुछ रख दीजिए, रिलैक्स लग रहा है। हाँ अच्छा लगा। अच्छा